चलिए, वेरी गुड मॉर्निंग. लेट अस कंटिन्यू विद द एमसीक्यूज ऑफ चैप्टर वन. आई थिंक द लास्ट एमसीक्यू दैट वी डिड इज 256 रेज टू पावर 0.16 इनटू 256, राइट? चलिए, लेट अस स्टार्ट विद द नेक्स्ट. ऑन रैशनलाइजिंग 1/√3 प्लस √2, वेयर √3 इज इक्वल टू 1.732 and root 2 is 1.414. Next question. Root 3 plus 1 over root 3 minus 1 is a plus b root 3. Then a and b are. Next question. Square root of a cube b raised to power 4 multiply cube root a 4 b raised to power 3. Cube root of 27 minus 7 into third root of 216 plus 10 into sixth root of 64 plus 2 root of 121. So let us discuss with their corresponding options. For first, A option is 0.316, 0.315, C is 0.31, 0.318. So whenever we are having root in the denominator, which concept we use to do rationalize in the denominator? Let us start with the same. 1/√3 plus √2 multiply with √3 minus √2 over √3 minus √2. So let us do the calculations. In the denominator, it will be a plus b, a minus b, that is a square minus b square. So you will do √3 square minus √2 square. This is further equal to √3 minus √2. Square and root get cancelled. Square and root get cancelled. 3 minus 2 will be 1. So we are left with √3 minus √2. Values of are given to be 1.732. Minus 1.414. Karo zara minus. -0.318 is the right option. So we'll go with D option. Right? Next. Second question. √3 plus 1. Over √3 minus 1, this is a plus b √3. And we have to see the values for the options a, b. So let me write the options value here. A is 2 and b is 3, first option. Second is a 2, b 1, a 5, B6, A7, B9. So we know that how to deal with this question. When the square root is there under the in the denominator, we used to do the rationalization of the denominator. So let us rationalizing the denominator. √3 plus 1, it is minus, changing the sign, it will become plus. That is √3 plus 1. Same, √3 minus 1 into √3 plus 1. Let us solve it. And the better way to solve it, inculcate identities in the solution. This is √3 plus 1 ki power 1, √3 plus 1 ki power 1. Using exponent, √3 plus 1 ki power 2. This is same, multiply ka sign, power z. So this becomes √3 plus 1 whole square. And in the denominator, it is a minus b, a plus b. Use the identity. A square
minus b square. This will be a square plus b square plus 2ab over square and root get cancelled. 3 minus 1, this is 2. So you will be having square and root cut. This becomes 3 plus 1 plus 2 root 3 over 2. ये आइडेंटिटी लगाई a प्लस बी होल स्क्वायर ए स्क्वायर बी स्क्वायर टू ए बी मैं कुछ और ढूंढती तो ढूंढी सो दिस बिकम्स 4 प्लस 2 रूट 3 ओवर 2 Now, this 2, which is in denominator, it will be written under both of the terms. 4 over 2, 2 root 3 over 2. This becomes 2 plus root 3. And this is equal to a plus b root 3. What is the value of a? 2. And what is the value of b? 1. So, this b, we'll go with option b. We are having a is equal to 2 and b is equal to 1. Let us start with third question. A ki value 2, b ki value 1. Yahan pe tha 2 plus root 3. This was a plus b root 3. When you will compare it with root wali terms, root 3 cut, b is equal to 1. थोड़ा सा दिमाग से भी सोचो कि इतना टाइम मत वेस्ट करना इन चीजों पे सीधा ही दिख रहा है कि इधर कुछ भी नहीं है रूट थ्री कट हो जाएगा तो बी की वैल्यू वन आ जाएगी राइट चलिए नेक्स्ट ऑप्शन फॉर दिस इज ए ए रेस टू पावर 15 बाय 6 बी रेस टू पावर 2 बी A raised to power 3 by 2 into B raised to power 1 by 5. C, A raised to power 17 by 6 into B raised to power 3. A raised to power 10 by 6 into B square. Let us solve it. We are having square root of A cube B4 into cube root of A4 B3. What is, how many power square root contain? स्क्वायर रूट का मतलब कितनी पावर 1 बाय 2 तो इसमें मैंने लिख दिया इट्स पावर इज 1 बाय 2 एंड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ क्यूब रूट 1 बाय 3 क्यूब रूट मींस 1 बाय 3 नाउ अप्लाई द लॉज ऑफ एक्सपोनेंट व्हेन टू नंबर्स आर देयर अंडर सम पावर दैट पावर विल गिवन टू बोथ ऑफ द नंबर सो लेट मी गिव इट टू 3 A raised to power 17 by 6, B raised to power 3, B raised to power 4. इसको क्या बोलो पूछो ये कैसे आया आपको याद होगा लो A B raised to power m, this is A raised to power m, B raised to power m. अगर दो नंबर्स के ऊपर एक पावर हो पहले नंबर को भी मिल जाती है दूसरे को ठीक है सेम लॉ आई एम अप्लाइंग ऑन द अदर ब्रैकेट यहाँ पे बना हमारे पास एक पावर अंदर एक बार बोथ गेट मल्टीप्लाई ए रेस टू पावर 3 बाय 2 दिस इज बी रेस टू पावर 4 बाय 2 पावर्स बाहर आ गई और बाहर वाली पावर्स को आके मल्टीप्लाई हो गई ए रेस टू पावर 4 बाय 3 बी रेस टू पावर 3 बाय 3 3 इंटू 1 बाय 3 विल बिकम 3 बाय 3 दिस इज ए रेस टू पावर 3 बाय 2 इंटू बी रेस टू पावर 2 हाँ जी ये वाला 3 इसके साथ मल्टीप्लाई हुआ एक पावर बाहर हो एक पावर अंदर हो एक्सपोनेंट का लॉ अगर आपको याद हो एक पावर बाहर एक अंदर तो दोनों गेट मल्टीप्लाई ठीक है सो 3 गेट मल्टीप्लाई 1 बाय 2 3 बाय 2 4 गेट मल्टीप्लाई 1 बाय 2 4 बाय 2 सेम आई अप्लाइड हियर सो दिस बिकम्स A raised to power 4 by 3 and B raised to power 1. Reached here after solving.
बार भी क्लियर है कैलकुलेशंस? ठीक है चलो, नाउ तो इट्स वेरी इजी, एवरीथिंग हैज बीन सॉल्व्ड एंड यू जस्ट सी दैट इन द टर्म्स यू आर हैविंग. वैसे मैं एक चीज बताऊं, अगर मैं हूं ना, मैं आगे सॉल्व भी ना करूं, सीधा ही दिख रहा है बी बेसिस सेम है, फॉर एडेड बी की पावर थ्री आएगी, तो बी की पावर थ्री वाला कोई ऑप्शन है? अगर हैड इट बीन टू ऑप्शन तो वी हैव टू डू द कैलकुलेशंस, बट अगर ऑप्शन में दिख ही रहा है बी की पावर थ्री वाला हमारा आंसर बनना है, तो क्यों आगे कैलकुलेशन करें? व्हाई टू वेस्ट आवर टाइम? बस बी की पावर थ्री बनी और सी ऑप्शन आ गया. इज इट ओके? अदरवाइज व्हाट टू डू? बेसिस सेम पावर्स ऐड फॉर ए, बेसिस सेम पावर ऐड फॉर बी. बी 11/6 थोड़ा आप एलसीएम लोगे, ऐड करोगे, फ्रैक्शंस ऐड होएंगी और इधर बी में ऐड होएगी, बी स्क्वायर प्लस वन. तो ये बी की पावर थ्री बन गया, इसको सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं पड़ी, पर सीधा ही पता चल गया कि ऑप्शन सी है. ऐसे ट्रिक्स, ऐसी चलाकियां आपको करनी पड़ेंगी इफ यू वांट टू सेव योर टाइम. ठीक है चलो नेक्स्ट क्वेश्चन. ऑप्शन एसोसिएटेड विद द नेक्स्ट क्वेश्चन आर 8, बी इज माइनस 8, C is minus 6, D is minus 5. These are the options. Now let us see. Cube root of 27. All of you know. What is the cube root of 27? 7 multiply. Cube root of 216. 6. 6 ko 3 time multiply karo. Agar 6th root of 64 aapko nahi aa raha, to aap koi aisa number sochoge. 64 ko aap LCM loge. और ऐसे ऐसा नंबर ढूंढोगे जिसको 6 बार लिखने से 64 आए. इस पावर के अकॉर्डिंगली आई हैव टू राइट इट 2 रेज टू पावर 6. ठीक है नेक्स्ट इज हियर इट इज 2 स्क्वायर रूट ऑफ 121 11. सीधा लिख दो जिनका पता है, जिसके बारे में उसके बारे में सीधे. दिस इज 3 माइनस, अब कुछ बच्चे क्या करेंगे, 3 माइनस 7. नो, बोर्ड मास सेज फर्स्टली मल्टीप्लीकेशन. दिस इज 42. ये 6 पावर यहाँ पे और ये रूट की 20. रूट की पावर 1/6 हो जाती होती है. ठीक है ना, स्क्वायर रूट का मत, स्क्वायर रूट के अंदर अगर 6 पावर है तो उसका मतलब क्या है, कितनी पावर है? 1/6. पता है ना ये बात, स्क्वायर रूट के अंदर वाली पावर ओवर में आ जाती है बाहर. दिस इज प्लस 11, दिस बिकम्स माइनस 39 प्लस 10 इंटू, ये 6 पावर बाहर आएगी कट हो जाएगी. दिस बिकम्स माइनस 39 प्लस 20 प्लस 11, दिस इज माइनस 19 प्लस 11, माइनस 8 इज द आंसर. सो वी विल गो विद ऑप्शन बी. नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्यूब रूट ऑफ एक्स वाई स्क्वायर डिवाइडेड बाय एक्स स्क्वायर वाई. इफ ए इज इक्वल टू 6 प्लस 2 रूट 3 देन ए माइनस 1 बाय ए. स्क्वायर रूट ऑफ 25 क्यूब रूट ऑफ 64 प्लस 256 ओवर 625 रेज टू पावर माइनस 1/4 प्लस 1/64 ओवर 125 रेज टू पावर 2/3. नेक्स्ट 4/216 रेज टू पावर माइनस 2/3 प्लस 1/256 रेज टू पावर माइनस 3/4. एक्सपोनेंट पे बेस्ड है सारे क्वेश्चंस. प्लस 2/243 रेज टू पावर माइनस 1/5. ऑल आर बेस्ड ऑन एक्सपोनेंट एंड पार्ट्स.
come to the first fifth question. A option, 1 by x raised to power 1 by 5 y square, x raised to power 5 by 3 y raised to power 1 by 3, 1 by x raised to power 5 by 3 y raised to power 1 by 3 x square y. Do it yourself. डिवाइड करो दोनों को, कौन सा ऑप्शन करेक्ट है लेट मी नो. सॉरी पहले दिन तो गुड स्टेटमेंट नहीं लिखी हुई. डू यू एग्री विद, नहीं अच्छा ही इज आस्किंग, आई थिंक ही इज टेलिंग. फटाफट से बताओ क्या आंसर आया. Which option is correct for this? Anshia, Jia, Manyavi, Lavanya, Dipali, anyone? See, ये इतना छोटा सा question नहीं कर पा रहे हो, paper में कैसे करोगे? Divide का मतलब one thing over the other. Agree? Cube root का मतलब कितनी power? 1 by 3, right? This power will go to both x and y. X ke paas gayi 1 by 3, y ke paas gayi 2 by 3. Dekho yahan tak clear hai? Kya nahi pata chal raha, dhairya mere se puchho. Ye 1 by 3 dono ke paas gayi. हाँ जी, फोर्थ ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन, 1 by x raised to power 5 by 3 into y raised to power 1 by 3. सी ऑप्शन इज करेक्ट. लेट अस रीच देयर. नाउ सी आगे कैसे कैलकुलेट करना है. डिवीजन का साइन है, जो फेसेस सेम है उनको इकट्ठा कर लो. एक्स एक्स वाले फेसेस इकट्ठे कर लिए और वाई वाई वाले इकट्ठे कर लिए. डिवीजन का साइन बेसिस सेम, लवण्या पार्ट्स गेट एडेड, मल्टीप्लाई में ऐड होती है पार्ट्स, सो पार्ट्स विल गेट सबट्रैक्टेड. सो यू विल बी हैविंग एक्स रेज टू पावर 1 by 3 - 2, सेम हियर वाई रेज टू पावर 2 by 3 - 1, पार्ट्स गेट सबट्रैक्टेड ड्यू टू साइन ऑफ डिवीजन. वी नो दिस बिकम्स आफ्टर टेकिंग एलसीएम x raised to power minus 5 by 3 and y raised to power minus 1 by 3. देखो जरा कोई ऑप्शन मैच कर रहा है इसके साथ. ये नीचे कोई नेगेटिव वाला कोई है नहीं, ये नीचे जाएगी पॉजिटिव बन जाएगी. सो वी वुड लाइक टू गो विथ ऑप्शन सी. सी ऑप्शन इज द करेक्ट वन. चलिए नेक्स्ट ऑप्शंस फॉर द नेक्स्ट वन इज, यस्टरडे आई टोल्ड यू हाउ टू सॉल्व दिस काइंड ऑफ क्वेश्चन. मैं पूछती हूँ, अभी पहले मेरे को ऑप्शन लिखने. 139 - 50√3/24, सेकंड 139 + 50√3/24, थर्ड 138 - 2√3/12, फोर्थ 137 + 2√3/12. Yesterday I told you whenever there is terms in the square root and you have to reach a minus 1 by a, that means reciprocal. Should I start by considering a minus 1 by a Lavanya, or mujhe kuch aur karna chahiye? Sidha iski value nikal lo, aise consider karu a minus 1 by a value is put and solve. Kal aisa question humne kiya. Ek minute, stand up and speak loudly. सीधे वैल्यूज पुट कर दूं, कोई किसको एक ही वैल्यू को सॉल्व करेंगे क्यों कैसे. पहले 1 by a फाइंड करेंगे. बेटे एक चीज में बता दूं, वट एवर आई हैव डिस्कस्ड यस्टरडे, कोई एक आधा क्वेश्चन बाद में रिपीट हो गया, अदरवाइज कुछ रिपीट नहीं होना.
टाइम नहीं है हमारे पास इतना, एक बार चैप्टर रिवाइज हो गया, बार बार किसी ने नहीं करवाना, तो बेटर है अपने दिमाग में कॉन्सेप्ट डालते जाओ, नहीं तो 40 MCQs में हार्डली 10। आपको ये चीज बता दूं, आपको लग रहा है ना MCQs में नंबर बड़ी आसानी से आ जाएंगे, और एक चीज मैं बता दूं, जाएंगे बड़ी बड़ी आसानी से, आने का तो मुझे पता नहीं, जाएंगे बहुत आसानी से, 40 में से 15-20 से रह जाओगे अगर यही हाल रहा तो। मैंने बताया था कि व्हेनेवर देयर इज रूट एंड 1/a इज इन्वॉल्वड, सबसे पहले रेसिप्रोकल इन्वॉल्वड है, तो पहले रेसिप्रोकल की वैल्यू फाइंड कर लो, बैठ जाओ, दिस इज 1/a, 1/6 प्लस 2√3। कैसे सॉल्व करेंगे इसको, रैशनलाइजिंग द डिनोमिनेटर, नोट इट डाउन साइड बाय साइड, दिस इज 6 - 2√3 ओवर 6 - 2√3, दिस बिकम 6 - 2√3, डायरेक्टली आई एम राइटिंग ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, दिस बिकम 6 - 2√3 36। हाँ जी रितिका, कैन यू टेल मी 2√3 होल स्क्वायर क्या होगा, कैसे सॉल्व करेंगे इसको, आप बताओ राघव, 2√3 का होल स्क्वायर, 4 × 3 = 12, बिल्कुल ठीक, 2 का स्क्वायर, रितिका मैं कितनी बार बताती हूँ कि घर पे डिब्बा आता है सबको मिलता है मिठाई खाने के लिए, पर मुझे लगता है आप अकेले खा जाते हो, ये देखो 2 लिखा हुआ है तो 2 इसको मिला, 2 × 2 = 4 हो गया, 2√3 को मिला, √3 के ऊपर 2 लिखेंगे तो 2 स्क्वायर कट हो जाएगा, कितना बचेगा 3, 2 × 2 = 4, √3 का स्क्वायर 3, 4 × 3 = 12, फिर इतनी आसान सी बात, 6 - 2√3, बैठ जाओ, ओवर 24, चलिए लेट अस ऐड देम, वी नीड a माइनस 1/a, a की वैल्यू 6 + 2√3 एंड इसकी वैल्यू 6 - 2√3 ओवर 24, नीचे से 24 को इसके साथ कट करने की कोशिश मत करना, क्योंकि हमारे हर ऑप्शन में काफी ऑप्शन ऐसे हैं जिसमें 24 है, तो हम सीधा एलसीएम लेते हैं 24, देयर विल बी माइनस साइन, सीधा ही मल्टीप्लाई, माइनस अंदर गया, माइनस 6 + 2√3, दिस बिकम्स 138 + 50√3 डिवाइडेड बाय 24, 38 करो, सेकंड ऑप्शन, यहाँ पे मैंने 39 लिखा था, 38, 138 + 50√3 over 24 इज द करेक्ट ऑप्शन, वी आर गोइंग विद ऑप्शन बी, इनकी प्रैक्टिस करो घर पे, ऐसे बात नहीं बनने वाली, आई एम टेलिंग यू, रैशनलाइजेशन ऑफ द डिनोमिनेटर बेस्ड 8 नंबर का नंबर सिस्टम है, 2-3 क्वेश्चंस आने ही आने हैं, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑफ द चैप्टर, नेक्स्ट, अब देखो जरा आपका टाइम सेव करने के लिए, अगर हमारे पास ऐसे क्वेश्चंस हो, इनकी वहां पे स्टेटमेंट नहीं लिखने बैठ जाना, जिनको आप सॉल्व कर सकते हो फटाफट से करो, स्क्वायर रूट ऑफ 25, ऑप्शंस आर ए 16/65, बी 65/16, सी -75/16, 85/16, जिनका सीधा पता चल रहा है उनको फटाफट से लिखना है, टाइम नहीं वेस्ट करना, स्क्वायर रूट ऑफ 25 5, क्यूब रूट ऑफ 64 4, यहाँ पे 4 पार है, कोई ऐसा नंबर जिसको हम 256 को 4 को 4 टाइम्स लिखें एंड 625 5 को 4 टाइम्स, तो ये बना हमारे पास 4/5 की पावर 4 raised to power -1/4 प्लस 1 ओवर, कोई ऐसा नंबर जिसको 3 बार लिखे और 64 आ जाए 4 का क्यूब एंड 125 5 का क्यूब, सो ये बनेगा 4/5 का क्यूब होल पावर
कितनी? 2/3। 4 and 4 get cancelled. This is 5/4 plus 4/5 raised to power minus 1. 3 and 3 cancel. 4/5 का स्क्वायर दैट विल बी 16/25. ठीक है. नाउ नेगेटिव पावर इफ इट वांट्स टू बिकम पॉजिटिव द नंबर गेट रेसिप्रोकल. सो वी आर हैविंग 5 नेगेटिव पावर्स को हमें सॉल्व नहीं करना आता, इसलिए मैंने इसको पॉजिटिव बना दिया. दिस इज द साइन ऑफ डिवीजन. व्हेन आई चेंज इट इनटू मल्टीप्लाई द डिनोमिनेटर गेट रेसिप्रोकल. सो 1 × 25/16. LCM 16 will be the LCM. 65/60. So we would. रितिका नहीं समझ आया? कहां से नहीं समझ आया कुछ? ये स्टेप समझ आ गया? ये नहीं आया समझ? यहां से ये नहीं आया? ये -1 है ना, इसको जब +1 बनाया ये 5/4 हो गया. ये तो हमने किए हुए हैं लॉज ऑफ एक्सपोनेंट में कि जब भी कभी नेगेटिव पावर पॉजिटिव बनती है नंबर उल्टा हो जाता है. और इधर से 1/16/25 था, देखो ऐसे था 1/16/25. ये डिवाइड का साइन है ना, इसको जब मल्टीप्लाई में चेंज किया मैंने तो 16/25 क्या बन गया? 25/16. वो मेरे वहां पे निकली. आगे तो एलसीएम ही लिया. बी ऑप्शन इज द करेक्ट वन. नेक्स्ट 8. लेट मी राइट द ऑप्शंस. स्टार्ट सॉल्विंग इट. लेट मी टेल द करेक्ट आंसर फॉर दिस. सॉल्व फटाफट से और बताओ मुझे विच ऑप्शन विथ विच ऑप्शन वुड यू लाइक टू गो. कर लो सॉल्व गुरपाल सिंह जी. 8th क्वेश्चन. Kanish is Kanish wants to go with option C. Do you agree everyone? सोच के बताओ जरा, मैं भी सॉल्व करती हूँ. बिल्कुल ठीक बताया. दिस इज कैनिश फ्रॉम 9C टेलिंग द आंसर इन अ फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स. दिस आई वांट कि आप इतनी अपनी कैलकुलेशंस पास करो कि आपको 40 MCQs जो हैं आई डोंट नो एग्जैक्टली, आई थिंक 90 मिनट्स इट विल बी डिफिकल्ट इफ यू आर नॉट डूइंग द कैलकुलेशंस लाइक कैनिश. हाँ बिल्कुल, माइंड में नहीं करनी, पेपर में लिखना जरूर है जो भी माइंड में किया है. ठीक है, कई बार माइंड में गलत, कई बार क्या होता है माइंड में आंसर 214 कर दिया पर आपको देखने में आपने कहा 210 है आंसर, इसलिए लिखते जाओ साथ साथ. वेरी इजी. आई जस्ट हैव टेकन इट लाइक 6 raised to power 3, 3 कट. इट हैज 2 raised to power 4, 4 कट. इट हैज 3 raised to power 5, 5 कट. एंड रेस्ट इज इन फ्रंट ऑफ यू. नेगेटिव पावर ऊपर चले जाएगी, पॉजिटिव हो जाएगी. लवण्या लुक एट द बोर्ड. नहीं समझ आया आपको? नेगेटिव पावर 6 raised to power -2 ऊपर गई, 36 बनी. 36 × 4 = 144. 4 raised to power -3 = 64. ऊपर चला जाएगा नेगेटिव पावर, पॉजिटिव बन जाएगा. 3 raised to power -1 नेगेटिव, ऊपर जाके पॉजिटिव. 3 × 2 = 6. एडिंग ऑल दिस यू विल गेट 240. दीतिका क्या समझ नहीं आया? पहला स्टेप जो मैंने छोड़ दिया हुआ है ये वाला, ये इसको ही किया. ये 3 है ना, कौन सा नंबर 3 पावर लिखो कि 216 बने? 6 की पावर 3. वो 3 कट गया, मैंने लिख दिया सीधा 6 की पावर -2. नाउ दिस इज 256. कौन से नंबर की 4 पावर 256 होती है? 4. ठीक है,
तो मैंने 4 की पावर 4 लिखी, 4 4 कट गया, 4 की पावर -3 रह गई। फिर है 243, 3 की पावर 5, 5 5 कट गया, -1 बचा, 3 की पावर -1। फिर नेगेटिव पावर को पॉजिटिव बना दे, ऊपर ले गए। इज इट ओके? चलिए लेट अस स्टार्ट विद द नेक्स्ट। आई सी द नोटबुक ऑफ गुशान, ही इज मेंटेनिंग इट सो नाइसली, ऑल द एमसीक्यूज फ्रॉम द फर्स्ट वेरी डे आई एम नोटिंग डाउन ऑन द बोर्ड, ही इज नोटिंग इन हिज नोटबुक, बिकॉज आई एम नॉट गोइंग टू सेंड यू एनी नोट्स ऑफ दीज एमसीक्यूज, बिकॉज इट्स अप टू यू दैट व्हाट यू वांट टू गेट व्हेन टीचर इज टीचिंग। आपने खुद देखना है, ये नहीं कि आप, मैं आपको 120 एमसीक्यूज के नोट्स भेज दूँ और कहूँ कि इनको रट लो, इन्हीं में से पेपर आ जाएगा। इट्स नॉट लाइक दिस, एनीथिंग कैन बी देयर, सो इफ यू वॉन्ट टू डू प्रैक्टिस यू कैन नोट इट डाउन, अदरवाइज आपकी मर्जी है। एक बार सॉल्व कर लिया तो इसका मतलब वो आपको आ गया, मतलब इसका मतलब अगर मैंने आज तक 60 एमसीक्यू करवाए हैं तो आपको वो 60 आ चुके हैं। गौरव किन्नी देखो, मतलब वो ना कह रहे हैं कि नहीं आ रहा एक बारी में, प्रैक्टिस तो करनी पड़ती है। हाँ बिल्कुल, ये है कि आपको थोड़ा आइडिया हो जाता है कि ऐसे ऐसी चीजें हैं, है ना। चलो नेक्स्ट, √3 + 7 डिवाइडेड बाय √3 - √7, क्योंकि पेपर भी बोर्ड से आना है। 4√5 - 3√2 √5 + 5√2। नेक्स्ट, m^(a−b) (m^b−c) (m^c−a). नेक्स्ट, सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ (497/1207) (PQ)(4.32 bar). I am writing the options: -5, करो इसको डिवाइड। दिस इज लाइक √3 + 7 डिवाइड मींस डिवाइडेड बाय √3 - √7। रितिका क्या करेंगे इसमें, इसको सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे? √3 + 7/√3 - 7। फर्स्ट स्टेप क्या होगा इसको सॉल्व करने का? हर्षित, व्हाट विल बी द फर्स्ट स्टेप ऑफ सॉल्विंग इट? √3 + 7/√3 - 7। इधर इधर बोर्ड की तरफ। हां जी ईशान, व्हाट विल बी द फर्स्ट स्टेप? रैशनलाइजिंग द डिनोमिनेटर। रितिका आपको ये चीज नहीं पता चल रही, साइन चेंज हो जाना। जब भी रूट डिनोमिनेटर में होगा यू हैव टू डू रैशनलाइजिंग द डिनोमिनेटर, राइट? चलिए इनको सॉल्व करना एंड यू सी द आंसर्स अकॉर्डिंगली, विल कंटिन्यू इट टुमारो।